हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बजाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं लकी आपको स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल मिस्टर लकी पे। आज हमारे पास OUD कंपनी का एक साउंड बार है। इसका हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे, इसके सारे फीचर्स के बारे में जानेंगे और इसका रिव्यू लेंगे, देखेंगे इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो चलिए फटाफट से हमारा वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यही है जो OUD का साउंड बार। इसके सारे फीचर्स के बारे में हम देखेंगे। इसमें कंपनी की तरफ से दिया गया है एक कनेक्शन मोड है, इसका है ब्लूटूथ कनेक्शन, वायरलेस ट्रांसमिशन रेंज 10 मीटर। ये करीबन 10 मीटर के अंदर इसका जो ब्लूटूथ का रेंज है वो काम करेगा। इसका साउंड मोड है वो मूवी और म्यूजिक मोड है, दोनों मोड दिया गया है इसमें। ऑडियो इनपुट 3.5 mm। हमारे जो ईयरफोन के जैक होता है उसकी तरह ही है। लाउड स्पीकर स्पेसिफिकेशन 45 mm/2। इसका जो स्पीकर है वो टू स्पीकर से, इसके अंदर 45 mm का 2 स्पीकर से। आउटपुट पावर इसका है 10 वाट। लाउड स्पीकर फ्रीक्वेंसी रेंज है 80 हर्ट्ज से 180 किलोहर्ट्ज तक। तो इसको हम कंप्यूटर के साथ चला सकते हैं और टीवी के साथ भी चला सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। तो चलिए अब हम इसको खोल के देखते हैं। इसका जो कलर है वो ब्लैक है। इस बॉक्स के अंदर हमको दो केबल्स मिलते हैं। एक है इसका जो USB केबल चार्ज करने के लिए, और एक AUX केबल जिसको हम टीवी और कंप्यूटर के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और एक मैनुअल मिलता है जो इसके बारे में सारी चीज़ इसमें लिखा गया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको अनबॉक्स कर चुके हैं। इसके ऊपर हम एक OUD का लोगो मिलता है स्पीकर के ऊपर, और यहाँ पे सब इसका कीज़ मिलते हैं यहाँ। और इसके पीछे में हमको USB मिलता है, ऑक्स कॉर्ड मिलता है, ऑन ऑफ का बटन मिलता है, मेमोरी कार्ड इंसर्ट के लिए दिया गया है, और इसको चार्ज करने के लिए DC 5 वोल्ट का एक पोर्ट दिया गया है। बहुत ही अच्छा ये। तो चलिए इसको हम प्ले करके देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा आता है। Welcome to OUD. Let's change the world. The Bluetooth device is ready to pair. तो फ्रेंड्स, इसको ऑन करने के बाद इसका जो डिवाइस है, इसका जो ब्लूटूथ मोड है वो रेडी हो गया है पेयर करने के लिए। चलिए इसको हम कनेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस डिवाइस का नाम है OD-BT590FM। चलिए इससे हम इसको पेयर करते हैं। The Bluetooth device is connected successfully. तो हमारा जो ब्लूटूथ था वो सक्सेसफुली कनेक्टेड हो गया है। अब हम इसमें जो भी गाना बजाएंगे इसमें प्ले होगा। तो चलिए एक गाने लगा के इसको सुनते हैं कैसा क्वालिटी इसका है। Shine bright up all night whenever sun down. Follow drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. तो फ्रेंड्स, ये इसका सबसे ज़्यादा साउंड है जो भी मुझको लगता है वो बहुत ही अच्छा साउंड लग रहा है इसका। Make me feel like this.
तो फ्रेंड्स ये बजने के समय बहुत वाइब्रेशन होता है, जैसे कि इसका बास तो है बहुत ही अच्छे से काम करता है। Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से स्पीकर बजट के अंदर बहुत ही अच्छा है। इसको साउंड आउटपुट है वो बहुत ही अच्छा सुनाई देता है। तो फ्रेंड्स इसका जो प्राइस होता है वो 1000 से करीबन 1100 के अंदर होता है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा स्पीकर है। तो फ्रेंड्स इसके बारे में आप सब क्या बोलते हैं मुझे कमेंट में बताना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे वीडियो को लाइक करना। तो ठीक है फ्रेंड्स, हम मिलते हैं अगले वीडियो में।